जांबोटी येथे पूर पथकाच्या कमिटीने भेट दिल्याच्या विरोधात बेळगावात करवे शिवराम गौडा गटाच्या कार्यकर्त्यांनी सोमवारी सकाळी आंदोलन केले मादाई प्राणी प्रकल्प क्षेत्राला केंद्रीय पूर पथकाने दिलेल्या भेटीच्या पार्श्वभूमीवर करवे शिवराम गौडा गटाच्या कार्यकर्त्यांनी आणि शेतकऱ्यांनी गोवा आणि महाराष्ट्र राज्याचे मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे आणि गोव्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांची छायाचित्रे धरून यानंतर फाडून संताप व्यक्त केला तसेच सरकारच्या विरोधात घोषणाबाजी करत गोव्याची बस बेळगावात चंदमा सर्कल येथे थांबून निषेध केला त्याचवेळी कार्यकर्त्याने एक महिलेने गोव्याच्या बसवर चढून गोंधळ घातला शेतकरी नेते आणि करवे कार्यकर्त्याने मुसळधार पावसात अर्धनग्न स्थितीत महाराष्ट्र सरकार व गोवा सरकार विरोधात आंदोलन छेडले महाराष्ट्र गोवा मादाय प्रकल्पाचे पाणी कर्नाटकाला सोडत नसल्याच्या विरोधात करवे शिवराम गौडा गटाचे नेते वाजिद अहमद हिरेकोले यांनी सांगितले की केंद्रातील पूर पथकाने मदाईची पाहणी केली असून एकवीस जुलैपर्यंत आम्हाला पाणी मिळण्यासाठी शासनाला वेळ देऊ असा संताप व्यक्त केला वाजिद अहमद हिरेकोले समूह इनापूर यमनाप्पा मलगेरे हनुमान घोसले संगीता कांबळे यांच्यासह अनेक शेतकरी नेते कर्वे आंदोलनात सहभागी झाले होते प्रतिभटने चल रहा है बोले तो कर्नाटक रक्षण विधि के सुरा सुमारो 40 वर्ष ये होरहार चल रहा है मादाई योजना कर्नाटक को ये पानी इधर छोड़ना बोल के सुप्रीम कोर्ट आर्डर है फिर भी कर्नाटक सरकार आदेश करे तो भी गोवा सरकार महाराष्ट्र सरकार ये मिलकर और ये वापस पानी मादाई का पानी और गोवा को वापस फिरा लेने के लिए काम करने के लिए देख रहा है मगर ये हम लोग कर्नाटक रक्षावेदिक वाले होंगे और राइस संगठन वाले होंगे मगर ये इसको तो हम ये इधर जाने को देते नहीं है गोवा सरकार को इस तरीके देते है मगर गोवा सरकार को कितने बार बोले हर बार यही काम करते रहता है जुलाई आने के बराबर -बर उसका वो एक का हाथ डाल के अंगार लगाने का काम करता है महाराष्ट्र सरकार और गोवा सरकार मिलकर यही काम करते हैं मगर कर्नाटक लोगों कर्नाटक रित्र लोगों और कर्नाटक संगठन वाले ये पूरे सारे के सारे उधर जाके और हमें काम करने के लिए तैयार हुआ है अब इसके बाद में हमारा कर्नाटक सरकार ये जुलाई इक्कीस तारीख तक ट्वेंटी वन तारीख तक उधर काम होना चाहिए नहीं अगर होगा तो हम पूरा कर्नाटक के वाले फिर बाद में रईस संगठन वाले मिलकर उधर ही जाके कनकुम में हम काम करने के लिए हम तैयार है उसके बाद में गोवा सरकार के बोलता हूँ ये कर्नाटक के हमारा पानी के लिए पीछे क्यों पड़ा है छोड़ दो ये पीने का पानी है ये पीने को लोगों को तकलीफ है हुबली धारवाड़ नरगुन नवलगुंद इधर बहुत खराब तकलीफ है लोगों को रेतर के लिए खेत में पानी नहीं है पीने का पानी के लिए इतना त्रास करते है तुम लोग तुमको जरा तो शर्म आना चाहिए है ऐसा काम कभी मत करो पीने के लिए रित्र के लिए तुमको बेलगाम का अनाज होना बोले तो हाथ पीछे काड़ो नहीं है बोले तो तुम्हारे को तरकारी भी नहीं देगा अगर दूध घी ये क्या क्या बेलगाम चीज तुम्हारे को उधर आता है ना वो सब बंद करवाना पड़ेगा यही बात मैं तुम्हारे को गोवा सरकार के लिए तरीके देता हूँ बेलगाम जिला अध्यक्ष वाजी देरे कुड़ी करके